जी पढ़ती रहेंगी। जी पढ़िए अंशुमन। सर हम ये तो नहीं पढ़ रहे थे। अच्छा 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 चले वो उधर से वो फॉर्मेट मैंने आपको बताना था, बुक पे दोबारा है। ये वही चीज है जो फास्ट क्यू फाइल का फॉर्मेट इधर भी दिया हुआ है, ये उसका पहले का आया आइडेंटिफिकेशन नंबर है, ये सीक्वेंस है, ये प्लस है और ये उसकी क्वालिटी है। ये आगे चलो। ईच फास्ट क्यू से शुरू करते हैं। Each fast queue file has record. Each fast queue file has record that are in the block for line long. The first line beginning with the @ symbol identifies the record. If may optionally include information about the sequence length or the machine used for sequencing. The second line has the sequence in the uppercase, including the nucleotide. GATC and S is the case here in the second option. There may be an N for unknown nucleotide. The third line being the positive single and typically contain just the character S in this case, or it can have the plus symbol typically contain just that character S in this case, or it can have more information. प्लस साइन क्या शो करता है? प्लस सिंबल एंड टिपिकली कंटेन जस्ट दैट कैरेक्टर एज इन दिस केस और इट कैन हैव मोर इंफॉर्मेशन। ठीक है, जी आगे चलो। सर आवाज ही नहीं आ रही आपकी। हेलो। द फोर्थ लाइन इंक्लूड्स द क्वालिटी स्कोर कोरिस्पोंडिंग टू एवरी बेस। ईच क्वालिटी स्कोर इज असाइंड अ सिंगल कैरेक्टर एंड द एंटायर क्वालिटी स्कोर स्ट्रिंग मस्ट इक्वल द लेंथ ऑफ सीक्वेंस स्ट्रिंग। Cock ETAL 2010 reviewed the Cock et al. 2010 reviewed the three different type of FASTQ file format. The Sanger standard format, which is currently the most commonly used format. A second format introduced by Solexa. Mod Illumina include in 2004 and an Illumina 1.3 plus fastq format. All three have different meaning because the quality score are scaled differently. The standard Sanger format relies on quality score q that are also called fred score defined. And the fred score kaise define hua hai? Q fred score is equal to minus 10 into 10 log pe. pe kya hai ye dekhte hain niche. Where PE refer to the estimate probability of a base call error. अच्छा जी, PE क्या है? Probability of error. Probability of error. PE refers to the estimated probability of the base call error. Base call error के अंदर base call करने में जो probability of error है वो है। इसको मैं जरा लिख भी लूँ, मेरे लिए भी नई चीज है ये। Q Fred is equal to 10 into minus 10 into log of 10
ऑफ प्रोबेबिलिटी ऑफ एरर, और एरर किसका है कि जो बेस कॉल एरर की प्रोबेबिलिटी है, वेयर वी रेफर टू द एस्टिमेटेड प्रोबेबिलिटी ऑफ बेस कॉल एरर, एरर रेट क्या है, एरर की प्रोबेबिलिटी क्या है, एरर की प्रोबेबिलिटी उसका लॉग ले लेना है और उसको माइनस 10 से मल्टीप्लाई कर देना है, ये क्वालिटी स्कोर है। वेरी गुड, ठीक है। बेस कॉल में जो एरर रेट है उसकी प्रोबेबिलिटी है। जी आगे चलेंगे। Fred score were introduced in 1988 by Phil Green and colleagues to describe base quality score from Sanger sequencing. ये मैंने एक नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछना है कि Fred quality score कैसे measure करते हैं? ठीक है जी? चलें आगे चलें। This definition is used in the Sanger FASTQ format. Characters are stored as ASCII 2 printable characters. ASCII table है, ASCII एक table है, ASCII एक table है जिसके अंदर वो scoring है, might be शायद ये उसने ये नीचे दिया हुआ, yes, ये ASCII table है, non-printing, December 4, FASTQ, ये उसका Fred score है, ASCII Fred score, जी. ASCII printable characters 33 say 126 with the ASCII offset of 33, so the range of 33 से 126 तक ये 33 से लेकर 126 तक जो हैं ये क्वालिटी स्कोर्स हैं जो उधर मिले हुए हैं, और वो देखें जब क्वालिटी स्कोर है उसने लिखा हुआ, ये देखें क्वालिटी स्कोर जब उसको दे रहा है ना, वो दे रहा है ए हैश ग्रेटर देन साइन ए ए एफ एफ बी एफ एफ, किसी जगह स्लैश है, किसी जगह ग्रेटर देन साइन है, वो देखें ये सारे के सारे ये ग्रेटर देन साइन है, ये सारे उन्होंने इसको कोड दिए हुए ASCII कोड्स 33 से लेकर 126 तक क्वालिटी स्कोर्स हैं ASCII टेबल के अंदर। जी With the ASCII 2 offset of 33, so the range of possible quality score is 0 to 93. There are listed in figure 9.8. The value of 93 corresponds to a probability of 10^-9.3 that our base call occurred by chance. That is, the read is extremely likely to be correct. A value of 93. A value of 93 characters are stored at ASCII 2 printable character with an ASCII offset of 33. So the range of the possible quality score is from 0 to 93. ठीक है जी, ये 33 को वो 1 कह रहा है, ठीक है जी। अच्छा ठीक है, 33 से ऑनवर्ड जो है वो ये है। अच्छा वो कह रहा है अब उसका स्कोर जो है वो क्या है, 33 के सामने सांगर फास्ट क्यू 0 है, 34 के सामने 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, तो ये 0 सांगर फास्ट क्यू 0 से लेकर 93 तक, ठीक है, 0 से लेकर 93 तक, ठीक है, 0 से लेकर 93 तक। आगे चलें जी, सो द रेंज ऑफ द पॉसिबल क्वालिटी स्कोर इज 0 टू 93, ये देखें 0 से लेकर 93 तक। आगे चलें जी, मैं इसको समझने की कोशिश कर रहा हूँ, पता नहीं आप कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, मेरे तो काम की चीज़ हैगी। अच्छा जी आगे चलें, दीज आर लिस्टेड इन फिगर 9.8, अ वैल्यू ऑफ 93 कॉरेस्पॉन्ड टू प्रोबेबिलिटी ऑफ 10^-9.3, तो ये जो 93 है इसकी वैल्यू है, 93 का मतलब क्या है, 10^-9.3, द
that a base call occurred by chance. That is the read is extremely likely to be correct. के बेस क्वालिटी जो कॉल हुई है उस वो बाय चांस नहीं हुई है, उसकी जो मैक्सिमम जो कम से कम प्रोबेबिलिटी है वो 10^-9.3 है. ठीक है, ठीक है. अगर इस फॉर्मूला को हम उसके अंदर लगाएं तो क्या आएगा? ये जो ऊपर वाला फॉर्मूला था उसके अंदर -10 × 93 का लॉग लें कितना आता है. साइंटिफिक कैलकुलेटर किधर है? ये अच्छा 93 का लॉग देखिए. हो गया हम देखेंगे -10 अच्छा आगे चलें जी, जरा मैं इसको बाद में कर लूंगा. दीज आर द लिस्टेड फिंगर 9. वैल्यू ऑफ 93 कॉरिस्पॉन्ड टू अ प्रोबेबिलिटी ऑफ 10^-93. आगे चले. दैट अ बेस क्वालिटी अकर बाय चांस. दैट इज द रीड इज एक्सट्रीमली लाइकली टू बी करेक्ट. आगे चलें. अ क्वालिटी स्कोर थ्रेड स्कोर 30 मींस इज 1 × 1000 10^-3 एरर रेट. अ थ्रेशोल्ड इज ऑफन सेट अ मिनिमम फॉर हाई क्वालिटी रीड्स फॉर द फर्स्ट फोर न्यूक्लियोटाइड जी एन जी जी सी इन द एग्जांपल अबव द क्वालिटी स्कोर कॉरिस्पॉन्ड टू द सांगर सिग्नल 32 स्पेस. क्वालिटी स्कोर ये वैल्यू 32 2 19 29 and 29 क्या है? ए कॉरिस्पॉन्ड किसके करता है जी? जब देखें 32 के अगेंस्ट ए है. उसके बाद 2 के अगेंस्ट क्या है? ये हैश है. ठीक है, आप देख रहे हैं जी, ये देखें, ये जो उसने दिया हुआ है, ये देखें पहले चार स्कोर्स क्या हैं, पहले चार स्कोर्स क्या हैं? ए हैश ग्रेटर देन. हेलो, हिरासिफ, इंतजाम, अलिशबा. यस सर. अलिशबा, ये हिरासिफ थी. यस सर. हिरासिफ, ये देखें, ये ए हैश और ग्रेटर देन, ये पहले जो चार साइन है ये क्वालिटी स्कोर है इन चार बेसिस का, टीसी का. टी का क्वालिटी स्कोर ए है, सी का क्वालिटी स्कोर हैश है, T
टी का क्वालिटी स्कोर ग्रेटर देन है, सी का क्वालिटी स्कोर ग्रेटर देन है। अब ये ए हैश ग्रेटर देन क्या रिप्रेजेंट करते हैं? वो कहता है ए जो है वो देखें वो 32 जो है 32 के सामने है। 32 किधर है? ये है 32, ये देखें फास्ट क्यू 32 स्कोर और इसका कोड है ए, ठीक है जी। तो ये उसने 32 को ए लिखा हुआ है ये। उसके बाद क्वालिटी स्कोर 2, क्वालिटी स्कोर 2 जो है उसके सामने हैश है, उसका कोड जो है वो हैश है। और उसके बाद 29 और 29 ग्रेटर देन साइन है, तो ये ग्रेटर देन साइंस है। इसका मतलब है कि क्वालिटी स्कोर जो है वो 32 है, फिर 2 है, फिर 29 है और फिर 29 है, उसको उसने इस तरीके से कोड कर दिया। आगे चलें जी, यहां से The end residue therefore has an extraordinarily low quality score. The 2004 Celexa definition of quality score was given as Q Celexa minus 10 multiply 10 log 10 PE 1 divided by 1 minus PE. PE refer to latest estimated probability. ये 1999 के में Fred scores था और अब 2004 से ये Fred score चल रहा है। ये जरा पढ़े नीचे फिगर 9, ये इसका 9 ये वाला पास क्यू क्वालिटी स्कोर यूज ASCII 2 कोडिंग सिंबल। द चार्ट शो ASCII 2 सिंबल्स, चार कॉलम्स इंक्लूड चार्टर्स कोरिस्पोंड टू डेसिमल नोटेशन 1 minus 127, 1 से लेके 127। द कैरेक्टर्स फॉर 0 टू 31 व्हिच आर नॉट यूज्ड फॉर प्रिंटिंग आर नॉट शोन। Decimal 31 is a space and subsequent characters. Decimal 33 to 126 are used to represent base quality score in the Sanger FASTQ format. For example, if base call GATC have quality score of 28, 30, 35 and 30, 25 and 31, then the symbol for their quality score are is equal to sign. अब ये 28 के सामने देखें क्या आता है। 28 के सामने क्या है? जी ए टी सी चार बेस पेयर्स हैं, इनका क्वालिटी स्कोर है 28, 30, 25 और 31। इसको सिंबल्स में कैसा लिखा जाएगा? 28 के सामने क्या आता है ये देखें, 28 के सामने इज इक्वल का निशान आता है, तो फास्ट क्यू फाइल के अंदर इज इक्वल लिखा होगा। उसके बाद 30 है, 30 के सामने सवालिया निशान है ये देखिए। उसके बाद 25, 25 के सामने कॉलन है और 31 के सामने ये एट द एट एट है। तो इसलिए जो क्वालिटी स्कोर मिलेगा जी ए टी सी को फास्ट क्यू फॉर्मेट के अंदर वो लिखा होगा इस तरीके से, इज इक्वल इंटरोगेशन सेमी कॉलन एट, ठीक है जी। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कोई आपको क्वालिटी स्कोर दिया जा सकता है, उसकी कैलकुलेशन करवाई जा सकती है। तो आप इसको पढ़ भी लीजिएगा और इसको जरा कंप्लीट कर लेते हैं, ये आगे पढ़े यहां से लेकर यहां तक। दिस फॉर्मेट यूजेस अ ASCII रेंज ऑफ 591262 एंड हैज अ रेंज ऑफ values from minus 5 to 62. It can be interchanged with the Sanger FASTQ format. Koch et al. 2010. Q Fred is equal to 10 multiplied log 10. 10 Q. So Alexa bar 10 plus 1. Divided by 100 plus 1. Again, they can several tools such as Mac, Lee et al. 2008, interconvert FASTQ format. NCBI has converted Solexa to Sanger format FASTQ files. ठीक है जी, ठीक है जी।
अब यहां तक हम करेंगे, अगला पेज यहीं से पढ़ेंगे हम 392 निशबा, याद रखिएगा। और अभी वॉलंटरली हसन, इंजमाम और हीरा आसिफ ने ये कहा है कि वो प्लीज मेरी हेल्प करेंगी ये वाली फाइल डाउनलोड करने में, ये वाली फाइल्स, पांचों फाइल्स। और ये पांचों फाइल्स कहाँ पर अवेलेबल है उनका लिंक मैंने भेज दिया हुआ है, जस्ट उस पेज को एक्सप्लोर करें और उनको डाउनलोड कर लें। और अगली क्लास के अंदर आप तीनों आपस में मशवरा कर लीजिएगा कि किस जगह पर पड़ी हुई है, आप में से कोई एक बंदा स्क्रीन शेयर करके हमें बता दे, ठीक है जी। हीरा आसिफ, इंजमाम और हसन आरिफ, पहले ये हम फाइल डाउनलोड करेंगे और फिर अगली क्लास को स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी। तो आप क्लास शुरू होने से पहले आपस में कोऑर्डिनेट कर लीजिएगा उस हवाले से, फिर हम इसको डाउनलोड कर लेंगे और फिर आगे उसका एनालिसिस करेंगे, ठीक है जी। एनी क्वेश्चन? अब शुरू हुई है जिनोमिक्स आपकी, ओके आपकी क्लास है, जाएं, थैंक यू।